bring it back. Tell the DJ turn it up. Better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up. Better DJ bring it back. Tell them play that shit again. Tell them that you like that. Like DJ turn it up. Better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up. वेलकम टू माई चैनल अगेन। अल्टो 800, ये अल्टो 800 का इंजन है जिसमें प्रॉब्लम है कि स्मोक बहुत ज़्यादा आ रहा है, एवरेज बहुत कम हो गया है, प्लस इसका मोबिल में पानी का अंश जो देख रहे हैं आप, पानी का अंश आ रहा है। ये सारे प्रॉब्लम्स लेके कस्टमर आया था, इसे सॉल्व किया जा रहा है। चलिए देखते हैं क्या क्या वर्क हुआ। ये साइलेंसर में लगा ऑक्सीजन सेंसर है। ये थर्मोस्टेट स्विच है। ये थ्रोटल वाल्व सेंसर है, 4 पिन होते हैं इसमें। अब सब कुछ खुल चुका है, अब प्रॉब्लम सामने में है। ये फर्स्ट प्रॉब्लम यहाँ है, देखिए ये वाल्व कट गया है। ऐसा 4 वाल्व कटा है। और दूसरा प्रॉब्लम ये देखिए, वाल्व से लीकेज है, हेवी यहाँ लीकेज था, यहाँ हल्का लीकेज है। ये जूम करके मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये देखिए, valve replacement and adjustment work done. आफ्टर रिप्लेसमेंट फिटिंग का काम शुरू हो गया। ये रबर सॉल्वेंट है, पैकिंग के लिए दिया जाता है। हेड को टाइट करने के बाद अब केम लगाया जा रहा है। ये वाल्व कंट्रोलर है, इसको देसी में चिड़िया भी बोलते हैं। ये वाल्व को कंट्रोल करता है, टाइफिड भी इसको बोलते हैं।
ये अब टाइमिंग बंधा रहा है। ये टाइमिंग का निशान दिया गया है ताकि टाइमिंग रिप्लेस ना हो, मिस ना हो। ये देखिए, ये एडजस्टमेंट बेरिंग है। टाइमिंग बेल्ट को इसी से एडजस्ट किया जाता है, टाइट और ढीला। अब ये टाइमिंग कवर लगाने के लिए तैयार है। टाइमिंग कवर लगाया जा रहा है। ये क्रैंक का पुल्ली है जिसको टाइट किया जा रहा है। ये ऐसी कंप्रेसर है। अब फिटिंग के कंप्लीट होने के बाद इसको फिट किया जा रहा है। अब ये हेड का काम सारा कंप्लीट हो चुका है। अब हेड का कवर लगाया जा रहा है। अब ये फाइनल पोजीशन है। ये CNG इनबिल्ड इंजन है। इसके लिए अलग से CNG का सारा कनेक्शन दिया गया है। ये इसी का बॉडी है। ये वैक्यूम एयर फिल्टर कवर लगाया जा रहा है। अब ये फाइनल हो गया, स्टार्ट हो गया है गाड़ी। देखिए स्टार्ट हो चुका है। ये हमारा फुल वीडियो एक्सप्लेनेशन है, कैसे पूरा काम किए और सारा काम करके आपके साथ शेयर कर दें। अच्छा लगे तो सब्सक्राइब और लाइक कीजिए। थैंक यू।